अस्सलाम दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब भी दोस्त ठीक होंगे। पहले अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो भी को मिलती रहेंगी। ये माशाल्लाह हमारे पास ब्रीडर खड़े हैं फॉर सेल, और 2 4 6 ब्रीडर हैं माशाल्लाह। फुल साइज़ हैं, अच्छी हाइट है, लंबाई लेंथ बिल्कुल ओके, और दोंदे और खीरे हैं, और 2 चौगे भी हैं। खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल, लंबाई हाइट वेल माशाल्लाह सबकी बिल्कुल ओके। सारे मुँह दिखा यार रिकॉर्ड, इसका माशाल्लाह मुँह देखें, सब बहुत अच्छी हाइट है, सबकी लंबाई लेंथ है। मुँह छोड़ कान पर लेकर छोड़, ये देखिए माशाल्लाह मुँह इसका मुँह देखिए माशाल्लाह, ये मुँह दिखा हुआ है नकोड़। ये माशाल्लाह चीज़ें देखिए नकोड़ है बिल्कुल, सबकी बड़ी हाइट है, लंबाई लेंथ सबको बिल्कुल ओके हैं। और फाइनल प्राइस 60 हज़ार के हैं 6 माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल, बहुत अच्छी हाइट है, लंबाई लेंथ बिल्कुल ओके। ब्रीडर है माशाल्लाह सारे, देखिए इनकी लंबाई हाइट वेल माशाल्लाह बिल्कुल ओके, और खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल माशाल्लाह माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ें खड़ी हैं। मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह। फॉर सेल हैं सारे बिल्कुल, ये रहे माशाल्लाह। बहुत ही अच्छी हाइट है, लंबाई लेंथ सबकी बिल्कुल ओके माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल, ये देखें माशाल्लाह। कोड देखें इनके 60 हज़ार के हिसाब से ब्रीडर माशाल्लाह सारे फॉर सेल हैं बिल्कुल। अच्छी हाइट है, लंबाई लेंथ सबकी बिल्कुल ओके माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ें। मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह। कल के दिखावे एक दिखा ठें ना ठीक है कहाँ माने ये माशाल्लाह देखें अकेले अकेले। इसकी लंबाई देखें, हाइट देखें माशाल्लाह, वेल देखें बिल्कुल ओके। खूबसूरत चीज़ है बिल्कुल, डाकड़ाई को माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ खड़ी है। ब्याह काटा आने में सुना ना पारूँ। और ये दूसरे नंबर पे इसकी लंबाई हाइट वेल देखें माशाल्लाह, कोड देखें, बहुत ही प्यारी चीज़ है। छोड़ माशाल्लाह, छोड़ इन्हें मारो, छोड़े कल वीडियो बना, छोड़े नहीं बेकाटा ब्याह आने भाई जल्दी आ। और ये तीसरे नंबर पे माशाल्लाह देखें, बहुत अच्छी हाइट है, लंबाई लेंथ बिल्कुल ओके माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ है बिल्कुल। छोड़े ओरला छोड़ भाई, छोड़े ओरला। ये चौथे नंबर पे माशाल्लाह देखें माशाल्लाह, चौथे नंबर पे खूबसूरत चीज़ है बिल्कुल, नायाब हीरे हैं माशाल्लाह। और ये 5वें नंबर पे माशाल्लाह देखें, चीज़ें देखें बिल्कुल नायाब हीरे हैं। और ये 6ठे नंबर पे इसका नकोड़ देखें माशाल्लाह, बिल्कुल नायाब हीरे हैं माशाल्लाह, बिल्कुल खूबसूरत चीज़ है बिल्कुल।